मेरे बच्चों को जब भी कफ या खांसी होता है मैं उन्हें देना पसंद करती हूँ फ्लैक्सशीट या अलसी का काढ़ा। इसे आप 1 कप वाटर में 2 टेबलस्पून अलसी को बॉईल कर लीजिए और उसको एक छन्नी की सहायता से उसको आप छान लीजिए और बच्चों को दिन में 2-3 बार आप इसे दे सकते हैं। इससे कफ एकदम से निकल जाता है 2-3 बार के देने से ही। और ये बड़ों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं और फाइबर काफ़ी मात्रा में होता है। उनके ब्रेन हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। लेमन और हनी के साथ भी आप इसे ले सकते हैं। खाने में काफ़ी यम्मी लगता है, बच्चे इसको काफ़ी पसंद करते हैं। इसके अदर बेनिफिट्स भी काफ़ी हैं जो मैं आपको कमेंट सेक्शन में ले रही हूँ, इसे पढ़ना ना भूलिए। थैंक यू सो मच।